determination of boiling point, okay? Determination of boiling point में हम लोग देखने वाले हैं first the aim of the experiment. The aim is to determine the boiling point, okay? अभी जब हम लोग boiling point determine कर रहे हैं तो aim में boiling point and liquid organic compound they have given, okay? So what do you mean by boiling point and what do you mean by why it is only applicable for liquid organic compound? So the way we have seen the effect of the impurities in case of melting point, okay? Identical impurity kya hota hai, unidentical impurity kya hota hai and all that. Same way we are going to learn this in boiling point determination also, okay? So in point number two, they are telling us to understand the prior concepts. So what are the prior concepts before going to the determination of boiling point? The prior concepts are vapor pressure and atmospheric pressure. So ye do cheeze kya hai, this also we will see on next ppt ka slide, okay? So new concept mein point number 3, there is boiling point. So they have given you the definition of boiling point. So according to the definition which is mentioned in your manual, the definition says boiling point of a liquid is that temperature at which vapor pressure of liquid equals to the atmospheric pressure. Okay, vapor pressure kiska hota hai? Vapor pressure kiska hota hai? लिक्विड का, ओके? और एटमॉस्फेरिक प्रेशर किसका होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब क्या होता है? व्हाट इज एटमॉस्फेरिक प्रेशर? The pressure present in the atmosphere. Yes, very correct. As the name suggests, atmospheric pressure, मतलब pressure from the atmosphere, and vapor pressure, तो vapor कहाँ से generate होता है? Liquid से generate होता है. इसीलिए vapor pressure किसका है? Liquid का है, which we want to analyze, जिसका boiling point हम लोगों को determine करना है. And atmospheric pressure किसका होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है एटमॉस्फेयर का. सो जब वेपर प्रेशर लिक्विड का और एटमॉस्फेरिक प्रेशर ये इक्वल हो जाते हैं तो तब जो टेम्परेचर अटेन होता है उसको बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं. ओके, गेटिंग? गेटिंग व्हाट आई एम trying to tell you? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. So it is the pressure at which vapor pressure jo liquid se arise ho raha hai and atmospheric pressure which is one atmosphere, okay? So wo jab equal hota hai to boiling point achieve hota hai. Then iske learning objectives kya hai? Abhi learning objectives if you will see, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स में टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ द एक्सपेरिमेंट, मतलब एक्सपेरिमेंट क्या है, वेपर प्रेशर क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, ये पहले हम लोगों को समझना है, प्रोसीजर पहले समझना है एंड फिर ऑब्जर्वेशंस लेना है और इंटरप्रिटेशन करना है. ओके, देन मोटर स्किल्स क्या है? इसमें हम लोगों को इक्विपमेंट्स हैंडल करने का स्किल होना चाहिए, ऑब्जर्वेशंस रिकॉर्ड करने को आना चाहिए. ओके, फिर प्रॉपर ऑब्जर्वेशन, जैसे कि अभी आप लोगों ने 25 दिसंबर को हम लोगों ने देखा, ओके, ऑब्जर्वेशन हाउ मच इट इज इम्पोर्टेंट, दे टोल्ड यू, लाइक डॉक्टर मिश्रा टोल्ड यू, राइट? रिमेंबर, बिकम अ ऑब्जर्वर, व्हाट सर टोल्ड यू? यस, become a observer, right? So
ऑब्जर्वेशन स्किल होना चाहिए कि मतलब प्रॉपर पॉइंट यू शुड नोट. क्या नोट करके, क्या नोट करने को आना चाहिए तुम लोगों को? के कब बबल्स अराइज होते हैं फ्यूजन ट्यूब से, कब बबल्स का कंटिन्यूअस स्ट्रीम अराइज होता है और वो स्टॉप होके कब कैपिलरी में लिक्विड रेज होता है, ऑल दैट थिंग्स यू शुड अंडरस्टैंड. ओके, तो यहाँ पे अपैरेटस, अभी सेम अपैरेटस आर रिक्वायर्ड फॉर थिल्स ट्यूब, थर्मोमीटर मींस डिटरमिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, सेम इट इज एज दैट ऑफ मेल्टिंग पॉइंट. थिल्स ट्यूब है, थर्मोमीटर है, थ्रेड है, ओके, कैपिलरी ट्यूब, रबर रिंग, इट इज ओके इफ इट इज देयर, इफ इट इज नॉट देयर, इट इज जस्ट फॉर द पोजिशनिंग ऑफ द थर्मोमीटर. मतलब वो एक सेंटर पोजिशन में रहता है, उसको टच नहीं होता थिल्स ट्यूब के साइड्स को. ओके, देन कैपिलरी ट्यूब यू रिक्वायर, बॉयलर ट्यूब और यू कैन कॉल इट एज फ्यूजन ट्यूब ऑल्सो, एंड अगेन यू रिक्वायर लिक्विड पैराफिन. ठीक है, देन नेक्स्ट, इफ लिक्विड पैराफिन इज नॉट अवेलेबल, देन we can determine the boiling point using concentrated sulfuric acid, but with caution. Okay, whatever the safety things we have studied, okay, you are supposed to take utmost care when you are using concentrated sulfuric acid if liquid paraffin is not available. Because why, which care we should take? Since it is concentrated, we are supposed to handle it very carefully, because it can cause harm if the spillage occurs. Okay, the next point which we can see here is diagram. So diagram mein assembly jo hai, that is there in the demo. Okay, and it is there in your manual also. Manual mein jo melting point ka assembly hai, the wo same assembly dekh ke aap logo ko boiling point mein draw karna hai. Sirf boiling point mein difference kya hoga? यहाँ पे फ्यूजन ट्यूब में कैपिलरी ट्यूब इंसर्टेड है, ऐसा तुम लोगों को दिखाना है. ओके, डायग्राम में अंडरस्टूड? यस मैम, समझा नहीं. फ्यूजन ट्यूब में कैपिलरी ट्यूब, हम लोग सैंपल किस में लेंगे? कैपिलरी में नहीं, कैपिलरी में हम लोग सॉलिड सैंपल लेते हैं. बॉयलर ट्यूब जब हम लोग टाई करते हैं ना थर्मामीटर के साथ, इन दैट बॉयलर ट्यूब का लिक्विड यू आर सपोज टू इंसर्ट द कैपिलरी. मतलब जो एंड आपने सील किया है वो ऊपर होना चाहिए, और जो ओपन एंड है कैपिलरी का वो बॉयलर ट्यूब में सैंपल में होना चाहिए. समझा? बट मैम वो इमर्स होगा तो लिक्विड तो चला जाएगा ना अंदर. नहीं, लिक्विड का क्या होता है, जब तुम लोग कैपिलरी इंसर्ट करते हो, यू फाइंड इनिशियली दैट सम लिक्विड गोज इनटू दैट, बट व्हेन यू स्टार्ट बॉइलिंग फ्रॉम द फ्यूजन ट्यूब, फ्रॉम द बॉयलर ट्यूब, अ कंटिन्यूअस स्ट्रीम ऑफ बबल अराइजेस एंड द कैपिलरी विल बी रेज्ड बिट टू अ हायर लेवल. मतलब ऐसे थोड़ा सा ऊपर हो जाता है कैपिलरी. एंड देन नाउ इवन आई हैव ट्राइड इन द डेमोन्स्ट्रेशन, बट वॉट हैपन्स इन द डेमोन्स्ट्रेशन, जो ऑब्जर्व करना होता है ना तुम लोगों को, जो असेंबली का, वो एकदम कीनली ऑब्जर्व नहीं होता. वो डेमो में भी इतना माइन्यूट नहीं दिखता आपको डेमो में भी, बट आई हैव ट्राइड. ओके, इवन इफ नॉट देन वी विल रिकॉर्ड इट अगेन, नॉट एन इश्यू. ओके, क्या होता है, वेन वी हीट द लिक्विड पैराफिन, द टेम्परेचर विल arise. Okay, the temperature जब जैसे बढ़ता है, when it arises to or when it reaches towards the boiling point, continuous stream boiler tube में से generate होता है capillary के mouth से. मतलब जहाँ पे capillary का mouth होता है ना fusion tube में, वो capillary के mouth से continuous bubbles आते हैं. तो तब क्या करना है, जब continuous bubbles आते हैं, जब कैपिलरी से बबल्स आना स्टार्ट होते हैं,
तुम लोगों को हीटिंग स्टॉप करना है और एक थोड़ी देर के लिए देयर इज अ स्टेडी स्ट्रीम ऑफ बबल्स फ्रॉम द कैपिलरी ट्यूब व्हिच विल गो ऑन एंड वन पॉइंट विल कम कि वो बबल स्टॉप हो जाएंगे और वो लिक्विड कैपिलरी ट्यूब में चला जाएगा जिसके वजह से कैपिलरी थोड़ा सा रेज हो जाता है. ओके, गेटिंग पॉइंट मैम? हम लोग कैपिलरी ट्यूब जब बॉयलर ट्यूब में इमर्ज करेंगे तो उसके बॉटम तक कैपिलरी ट्यूब को रखने का? यस यस, कैपिलरी विल गो डेफिनेटली टू द बॉटम ऑफ द बॉयलर ट्यूब because we are not tying it now, we are simply dipping it inside the boiler tube. There is no support to that capillary, it is just the sides of the boiler tube which is going to help that capillary in a bit slanted position. Okay, so what happens here, it is when the very first step, you are supposed to fill the Thiel's tube with liquid paraffin to more than 50% capacity of the main limb, thoda sa upar. Okay, then you are supposed to clamp it. After that, you are supposed to seal the capillary, you are supposed to take one capillary, you are supposed to seal one end of the capillary as we have sealed it in the last practical of the melting point determination, so that there is no opening left. Okay, ऊपर जहां पे हम लोग सील करते हैं और उसको उल्टा डालने वाले हैं बॉयलर ट्यूब में, तो कैपिलरी के सील्ड एंड में कोई भी गैप नहीं रहना चाहिए, कोई भी छोटा सा भी ओपनिंग नहीं होना चाहिए. ओके, देन प्लेस अबाउट 3 to 4 ड्रॉप्स ऑफ लिक्विड इनटू बॉयलर ट्यूब. तो अभी 3 to 4 ड्रॉप्स मतलब क्या होता है, इट इज अप्रोक्सीमेटली 1 ml तक वो आ जाता है. ओके, 1 to 1.5 ml यू कैन टेक. ठीक है, ये प्लेस करने के बाद टू अ हाइट ऑफ 8 to 10 millimeters, मतलब अप्रोक्सीमेट हाइट उन्होंने दिया है, फिर उसमें कैपिलरी इंसर्ट करना है. कैपिलरी का कौन सा एंड उसमें इंसर्ट करना है? व्हिच एंड यू आर सपोज टू इंसर्ट? ओपन एंड यू आर सपोज टू इंसर्ट इनटू द बॉयलर ट्यूब एंड द क्लोज्ड एंड ऑफ द कैपिलरी विल रिमेन the upper side. Yes, okay, then this boiler tube you are supposed to attach it to the thermometer bulb with the help of thread and suspend it in the Thiel's tube. So here what precaution you are supposed to take care, what precaution you need to take, see to it that abhi last practical mein kya tha, when we determined the melting point, usko beech mein rakhne ka, bottom bhi nahi rakhne ka hai. Yes, जो कैपिलरी होता है उसको आप लोगों को, जो कैपिलरी मेल्टिंग पॉइंट में आप लोगों ने लेवल पे लिया था थर्मामीटर बल्ब के, तो ये अभी जो फ्यूजन ट्यूब आप लोगे, ये फ्यूजन ट्यूब को एकदम लेवल पे नहीं लेना है, इट शुड बी स्लाइटली अबव द लेवल ऑफ द बल्ब, मतलब बल्ब के एकदम एग्जैक्ट सेंटर के लेवल पे फ्यूजन ट्यूब का लेवल होना चाहिए मर्क्यूरी बल्ब के. ओके, I have explained it to you in the demo. Then, क्या करना है? ये tie करने के बाद उसको suspend करना है Thiel's tube में, and this Thiel's tube is to be heated gradually with the low flame. जब bubbling start होगा, कहाँ पे bubbling start होगा? Thiel's tube में नहीं, bubbling कहाँ पे start होना चाहिए? Fusion tube में. Yes, fusion tube में जो capillary का open end होता है, वो ओपन एंड से बबलिंग स्टार्ट होता है, तब हीटिंग स्टॉप करना है. हीटिंग डिसकंटिन्यू करके एक स्टेडी स्ट्रीम बबल का ऑब्जर्व करना है कैपिलरी ट्यूब से, और जब वो स्टेडी स्ट्रीम खत्म हो जाता है, बबल्स इमर्ज होना स्टॉप हो जाते हैं और लिक्विड थोड़ा सा कैपिलरी में रेज होने लगता है, वो टेम्परेचर को नोट करना है आपको, और वो टेम्परेचर आपका है बॉइलिंग पॉइंट. अंडरस्टूड द एंड पॉइंट? कब नोट करना है बॉइलिंग पॉइंट? व्हेन यू आर सपोज्ड टू नोट द बॉइलिंग पॉइंट? व्हेन द बबल स्टॉप कमिंग आउट ऑफ द फ्यूजन ट्यूब. व्हेन द बबल स्टॉप एंड द लिक्विड इज रेज्ड इनटू द कैपिलरी.
यस क्लियर. क्लियर यस मैम. यस. नाउ नेक्स्ट पार्ट हियर द नेक्स्ट थिंग इज रिपीट द प्रोसीजर ट्वाइस and take the observation. So it is same as that of melting point. You are supposed to take two more readings and you are supposed to note that in the observation table, which you can see here on the screen, the observation table is having total in all three readings. Okay, and that three readings you are supposed to take the sample which we have taken in the demo for recording the boiling point is nitrobenzene. नाइट्रोबेंजीन का बॉइलिंग पॉइंट है इट इज 210.9 ओके 210.9 सो अप्रोक्सीमेटली यू कैन कंसिडर इट एज 211 ओके. तो बॉइलिंग पॉइंट आपके सैंपल का क्या आया ये तीन रीडिंग आएंगे उसका एवरेज यहाँ पे रिजल्ट में आएगा दैट द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड इज डैश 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 एंड the boiling point of given organic compound as per the official book is dash. Understood? Ma'am, official book ka answer 212 hai na? Kya kya? 212 hai na official book ka answer? Nitrobenzene ka? Haan. No, I'll have to check the IP. Wait, I'll check it in IP and I will let you know. IP का सॉफ्ट कॉपी है मैं हैव आई शेयर्ड इट विद यू IP का सॉफ्ट कॉपी नो मैम आई विल शेयर द सॉफ्ट कॉपी ऑफ इंडियन फार्माकोपिया टू यू ओनली द थिंग इज आई विल शेयर इट इन द टीम्स एंड आई विल ट्राई टू शेयर इट ऑन द व्हाट्सएप बिकॉज द साइज इज कंपैरेटिवली बिग सो आई रियली डोंट नो दैट वेदर इट विल गेट शेयर्ड इट ऑन द व्हाट्सएप बट आई विल मेक अ लिंक एंड आई विल शेयर ओके so that you can refer soft copy also even if it is not possible now in online case to refer the hard copy. ma'am yes ma'am organic compound bata kaise chalta hai ki yahi organic compound hai abhi aapne bola nitrobenzene hai to aapko kaise pata ki nitrobenzene hi hai to organic compound ka matlab kya hota hai first you tell me what do you mean by organic compound having so carbon atoms and hetero atoms like nitrogen and sulfur yes organic compound mein kya hota hai basically do cheeze hoti hai in case of organic compound kya pehla to carbon hota hai okay fir uske sath sath hydrogen oxygen nitrogen sulfur aise bhi sare elements hote hai to ये ऑर्गेनिक कंपाउंड बोला जाता है ओके और इनऑर्गेनिक कंपाउंड का मतलब क्या होता है यस कैन यू सी द शेयर्ड स्क्रीन नाउ आल्सो इट इज नॉट पॉसिबल यस कैन यू सी द शेयर्ड स्क्रीन नाउ नो मैम Still not visible. Still not visible. No, ma'am. Huh? ठीक है. But WhatsApp पे open किया है ना PPT आप लोगों ने? Yes, ma'am. Okay. हाँ. So now this boiling point. हाँ. Organic compound क्या होता है? Now you understood. उसमें primary element carbon, hydrogen, oxygen होता है. And accessory element जो होते हैं वो होते हैं नाइट्रोजन सल्फर फॉस्फरस हैलोजन्स भी हो सकते हैं ऐसे कंपाउंड्स को ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं और इनऑर्गेनिक कंपाउंड किसे बोलते हैं फिर कार्बन हाइड्रोजन जिसमें नहीं रहता बॉन्ड नहीं रहता उसका या फिर इनऑर्गेनिक कंपाउंड का एक्चुअल मतलब क्या हुआ जैसे कि ऑर्गेनिक कंपाउंड अभी सबको पता चला कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में ये एलिमेंट्स होते हैं तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड में क्या होता है इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर यूजुअली अदर देन कार्बन आइटम्स आर प्रेजेंट यस कैन यू कोट सम एग्जांपल वाटर
यस करेक्ट. सॉल्ट खाते हैं सी सॉल्ट. यस सॉल्ट इट इज देयर. सोडियम बाइकार्बोनेट. अभी सोडियम बाइकार्बोनेट वगैरह में कहीं पे भी आप लोगों को मतलब वो CO3 है. ओके इट इज CO3. इट इज NaHCO3. कार्बन ऐसे कहीं पे तुम लोगों को नहीं मिलेगा. ओके सॉल्ट्स जो है NaCl है. ओके NaCl भी एक यही है मतलब सॉल्ट सोडियम एंड क्लोराइड है तो उसमें कार्बन नहीं है. ओके सो इसीलिए कंपाउंड तो समझा बट नाइट्रोबेंजीन ही है वो आपको कैसे पता चला? नाइट्रोबेंजीन के स्ट्रक्चर से. नाइट्रोबेंजीन का स्ट्रक्चर क्या है? नहीं मैम मींस अभी इसमें क्या दिया है क्वेश्चन क्या है तो डिटरमाइन द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ गिवन लिक्विड ऑर्गेनिक कंपाउंड. अभी आपको एक लिक्विड ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया है yes. तो वो आपको देख के पता नहीं चलेगा ना कि वो नाइट्रोबेंजीन ही है. नहीं उसके स्ट्रक्चर से पता चलेगा हम लोगों को. बट मैम हम स्ट्रक्चर कैसे निकाल सकते हैं उसका लैब में? स्ट्रक्चर लैब में नहीं निकाल सकते बट यू हैव इंडियन फार्माकोपिया विद यू वेयर इन यू फाइंड द स्ट्रक्चर. ऐसे जरूरी नहीं है ना कि मतलब मैम फिजिकल स्टेट से हम लोग पता लगा सकते हैं फिजिकल स्टेट से कलर से या प्रॉपर्टी से. फिजिकल स्टेट से क्या होता है अभी तुम वैसे बोलोगे तो वाटर भी तो लिक्विड ही है कि नहीं? यस मैम वाटर भी लिक्विड ही है बट इज इट ऑर्गेनिक? नो मैम नो. सो ये हम लोगों को 100% कंफर्मेशन स्ट्रक्चर से ही मिलता है कि दैट इट इज एन ऑर्गेनिक कंपाउंड. तो अभी नाइट्रोबेंजीन का स्ट्रक्चर क्या है? बेंजीन एंड NO2 एट पैरा पोजीशन. तो इसमें क्या क्या एलिमेंट्स है बताओ मुझे. टोटल एलिमेंट्स आर प्रेजेंट. नाइट्रोजन एंड बेंजीन इज प्रेजेंट. नाइट्रोजन है ऑक्सीजन है एलिमेंट. ऑक्सीजन एंड बेंजीन ग्रुप हो गया एलिमेंट्स. हां नाइट्रोजन ऑक्सीजन एंड बेंजीन कार्बन है हाइड्रोजन है राइट है ना? यस मैम. सो नाइट्रोबेंजीन ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया. पैरासिटामोल पैरासिटामोल ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया. क्यों? क्योंकि पैरासिटामोल का स्ट्रक्चर जो है उसमें नाइट्रोजन है हाइड्रोजन है ऑक्सीजन है कार्बन है कि नहीं? बंद करो. यस मैम. और एरोमेटिक भी हो सकते हैं ये और एलिफेटिक भी हो सकते हैं. ओके एलिफेटिक मतलब जनरली चेन कंपाउंड्स रहते हैं या फिर साइक्लोहेक्सेन हो सकता है साइक्लोपेंटेन हो सकता है जो कि सैचुरेटेड फॉर्म है. एंड एरोमेटिक मतलब क्या? जो साइक्लिक फॉर्म में होते हैं और बेसिकली उनको एक अरोमा होता है. ओके मैम बट हमारे वाइवा में पूछेंगे नहीं ना ये सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट ही निकालने के लिए बोलेंगे ना कि ऑर्गेनिक कंपाउंड पूछेंगे नहीं ना कि ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है. नहीं नहीं अभी ये तो जनरल हो गया ना अभी ये तो बेसिक हो गया मतलब समझो मैंने वाइवा में पूछा आपको ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ बेंजोइक एसिड ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ सैलिसिलिक एसिड ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ पैरामाइनोबेंजोइक एसिड ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ व्हाट कैन कॉल. नहीं वो नहीं मैम अभी ये बॉइलिंग पॉइंट का ये जो है ये जो एक्सपेरिमेंट है उसमें सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट ही पूछेंगे ना कि गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड का बॉइलिंग पॉइंट क्या है ये नहीं पूछेंगे ना गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है. नहीं नहीं कौन सा है तो ये तो पता ही चलता है ना आप लोगों को. ये कैसे पता चलेगा? अभी इस केस में क्या होता है व्हेन द सैंपल इज गिवन टू यू. ओके अभी ये केस में जब हम लोग सैंपल देते हैं नाइट्रो समझो तुम लोगों को अभी हम लोगों को पता होता है कि विच सैंपल इट इज. व्हाई? बिकॉज वी हैव गिवन इट टू यू बट यू डोंट नो. यू जस्ट डिटरमाइन योर बॉइलिंग पॉइंट and then once you note your observations you take your average and you give your final result then we can conclude ki abhi samjho 10 group hai 10 group mein se samjho kisi ko 211 aaya kisi ko 212 aaya kisi ko 210 aaya aisa to hum log kya bol sakte hain ki ye pure hai compound majority
ऐसा भी हो सकता है ना कि किसी को 180 आए, किसी को 240 आए, ऐसा भी हो सकता है. तो मेजॉरिटी मतलब क्या होता है कि समझो फोर ग्रुप्स का अप्रोक्सीमेट इक्वल रीडिंग है जो के मैच करता है ऑफिशियल बुक के बॉइलिंग पॉइंट से, तो उनका ऑब्जर्वेशन सही है, उनका प्रैक्टिकल करने का तरीका सही है, ये पैरामीटर्स हम लोग उसमें काउंट कर सकते हैं. ओके और अगर पूरे 10 के 10 ग्रुप पूरे 10 के 10 ग्रुप का सेम नहीं आता तो व्हाट इट मींस, डेफिनेटली देर इज समथिंग इशू विद द कंपाउंड, ईदर दैट मे बी इम्प्योर और एटमॉस्फेरिक फैक्टर्स कैन आल्सो अफेक्ट, टेम्परेचर अफेक्ट कर सकता है, प्रेशर अफेक्ट कर सकता है ना. तो ये हम लोग अभी पढ़ेंगे आगे कि वेपर प्रेशर कैसे अफेक्ट करता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कैसे अफेक्ट करता है, ये सारी चीजें हम लोग अभी आगे देखेंगे. ओके ओके जस्ट रिमाइंड मी टू शेयर द आईपी का सॉफ्ट कॉपी आफ्टर द प्रैक्टिकल. ओके ओके मैम. हाँ, नाउ इफ यू विल सी द कंक्लूजन, यू कैन राइट डाउन द कंक्लूजन. इफ boiling point of given organic compound is not same as the value stated in the official book or literature, so it may be due to the presence of impurity in the given organic compound, hence the given sample is pure or impure. So if the boiling point of official and the observed boiling point, if they comply, if it complies, then the sample is pure, and if it does not comply, then you can say there is one possibility that the sample can be impure. That is one of the possibility. It is not always that it will also only be impure. Agar 10 logo ko boiling point lene ko diya aur usme se 7-8 logo ka boiling point exactly match hua aur 2 logo ka boiling point kuch alag hi aaya, iska matlab wo आपका एरर है, आपके स्किल्स कम पड़े वहां पे. इधर यू ऑब्जर्व्ड इट रॉन्ग, इधर यू एनालाइज इट रॉन्ग और यू इंटरप्रिटेटेड इट रॉन्ग. ओके ठीक है. सो ह्यूमन एरर कैन आल्सो बी देयर, एटमॉस्फेरिक एरर कैन आल्सो बी देयर. ओके एनवायरमेंटल एरर कैन आल्सो बी देयर, देयर आर मेनी, असेंबली एरर कैन आल्सो बी देयर. Anything is possible. Assembly, it is again getting counted into human only with respect to boiling point. Okay? So, सारे questions ये दिए हैं manual में. Vapor pressure क्या है? ये अभी हम लोग देखेंगे. Why we use Still's tube only? What is the reason that we have studied in last practical? Ma'am, Still's tube is used because uniform heat currents are produced, yes, which help, yes, in measuring the exact and sharp melting point or boiling point. Yes. Then, what will be the effect of the Thiel's tube if it is heated vigorously? यहाँ पे slow heating हम लोगों ने बोला है. So why slow heating is required? And if it is not heated slowly, if it is heated vigorously, तो क्या हो सकता है? एक question छूट गया है, वो हम लोग discuss करते हैं बाद में. अगर vigorous heating करते हो आप, तो उसका इफेक्ट क्या हो सकता है? यू विल नॉट बी एबल टू डिटरमाइन द प्रॉपर बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट. बॉइलिंग पॉइंट नहीं मिलेगा मैम. यस, प्रॉपर बॉइलिंग पॉइंट नहीं मिलेगा. यस, इट मे गिव यू इम्प्रॉपर रिजल्ट बिकॉज इफ यू आर हीटिंग इट ऑल ऑफ अ सडन, द टेम्परेचर विल राइज और टेम्परेचर विल शूट. And it may happen that whatever the point which you were supposed to note, it will, you will not be able to note it then, because wo point achieve hone ke baad agar temperature raise ho jata hai aur yahan pe procedure kuch alag hi chal raha hai, so you will not get the proper results. So it is to be heated slowly so that we will get the time to analyze whatever is going on. Okay ma'am, ma'am Suresh is in lobby, you can okay allow him to. Okay, theek hai. Now next is why liquid paraffin is used, give the reason. Again this also we have discussed in our last practical. Liquid paraffin is having the highest boiling point.
okay, highly highest boiling point, and it is and it allows the proper determination. Yes, and it is also an emollient. It is also not harming from the safety point of view. It is soft, emollient properties for the softening and smoothening of skin. So again, both the parameters are handled by the liquid paraffin, so it is most suitable. Okay, then next is, what will be the effect of boiling point if atmospheric pressure is reduced? So this one, first question and the fifth question, we are going to discuss after the question discussion. Okay, what is the range of the thermometer? Normal range kya hota hai? Dekha hai kisi ne kabhi carefully observe kiya hai thermometer ko? हाईएस्ट टेम्परेचर क्या होता है थर्मामीटर का? ग्लास थर्मामीटर जो हम लोग अभी इसमें यूज कर रहे हैं, यस मैम 25 से चालू होता है क्या? 25 से चालू होता है क्या? नहीं नहीं नहीं, इट इज फ्रॉम, नो नो, इट इज फ्रॉम जीरो ओनली, बट इट इज अप टू 360 डिग्री सेल्सियस. ओके, हां. देन नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इज एप्लीकेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट डिटरमिनेशन? With the help of boiling point determination, मतलब क्या आप क्या कर सकते हो with the help of this boiling point determination? क्यों करते हैं? यूवी टाइम पास क्यों करते हैं? So that we get one physical, yes, to identify it, and again also to find out the purity of that compound. That means if the boiling point is not matching to the standard boiling point, then it can also be possible that the compound may not be pure. It can be present with certain impurities. So we can identify also, because why we can identify? Because every liquid sample has its own boiling point. So the reason it is called as constant value. So it is physical constant. Okay. Then how boiling point of liquid is the criteria for purity? कैसे बोल सकते हैं हम लोग के this is a pure compound? कैसे बोल सकते हैं? The sample, the boiling point of sample is equal to the standard boiling point of that sample, then the compound is pure. Yes, very correct. If it is same as which is mentioned in the reference book, then it means that the sample which we are determining the boiling point is pure. Okay, and if it is not exactly the same, then it is impure. So we can call it as the criteria of purity, no? Yes ma'am. Yes. Yes. Then state the reason of atmospheric pressure. So, अभी atmospheric pressure, vapor pressure के concept अभी हम लोग next slide पे देखने वाले हैं. And then what will be the effect of boiling point if two liquids are mixed? तो ये भी हम लोग अभी discuss करेंगे. Okay? So coming towards the next slide, that vapor pressure. So vapor pressure क्या होता है? कोई बता सकता है मुझे? The pressure of liquid. Yes, pressure which is exerted by the liquid when the liquid is getting converted into the vapor form. Okay, gaseous form. Gaseous form. तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, कंटेनर में लिक्विड है, उसके जो मॉलिक्यूल्स है, अभी ये तो सबको पता है कि सॉलिड के मॉलिक्यूल सबसे कॉम्पैक्ट होते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बहुत ज्यादा होते हैं, इसीलिए वो डेंस स्ट्रक्चर होता है. लिक्विड में कंपेयर टू सॉलिड द फोर्सेस आर बिट वीकर. ओके, कंपेयर टू सॉलिड्स आई एम टॉकिंग. सो क्या होता है, जब हम लोग टेम्परेचर देते हैं
तो टेम्परेचर मतलब जब हीट प्रोवाइड करते हैं तो हीट प्रोवाइड करने के बाद इवेपोरेशन स्लोली मतलब लिक्विड बॉइल होता है और वेपर्स फॉर्म होते हैं। तो ये वेपर प्रेशर क्या होता है, वेपर प्रेशर ये प्रेशर ऑफ वेपर अबव इट्स लिक्विड, मतलब जब लिक्विड टर्न होता है गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट होना तब जो प्रेशर एक्सर्ट किया जाता है उसको वेपर प्रेशर बोला जाता है। तो ये कौन से केस में हुआ, ये ओपन, ये देखो यहाँ पे दो चीजें हैं, एक तो है क्लोज्ड कंटेनर एक तो है ओपन कंटेनर। तो अगर अगर आप लोग समझो नॉर्मल बॉइलिंग का एग्जांपल लो, आप घर पे वाटर बॉइल करते हो तो मम्मी जनरली क्या करती है, ऐसे ही बॉइल करने को रखती है? No, the lid is put so there is a faster heating process because the vapors. So that heat will not be lost, no? मतलब जो temperature हम लोग नीचे से दे रहे हैं, the temperature as the temperature rises, okay, the substance starts boiling. तो अगर क्लोज्ड है, अगर लिड है तो इट विल इट गेट अचीव्ड फास्टर एंड इट विल गेट हॉट, मतलब जल्दी बॉइल हो जाता है सब्सटेंस। और ओपन के केस में क्या होता है, वो इवेपोरेट हो जाता है ना वेपर्स के फॉर्म में, इजंट इट? और क्लोज्ड कंटेनर के केस में क्या होता है, जो वेपर्स निकले वो फिर से लिड के ऊपर जाके फिर से वापस आते हैं। तो इस केस में क्या होता है, इवेपोरेशन होता है और सेम वेपर्स का कंडेंसेशन भी होता है। ओके, सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द ओपन कंटेनर एंड द क्लोज्ड कंटेनर। तो वेपर प्रेशर क्या होता है, किसी लिक्विड का अ प्रेशर एक्सर्टेड बाय द वेपर्स ऑफ द लिक्विड इन इक्विलिब्रियम विद द लिक्विड एट अ गिवन टेम्परेचर, मतलब ऐसा कोई टेम्परेचर जिसमें ये जो वेपर्स निकलते हैं वो लिक्विड के साथ इक्विलिब्रियम में होते हैं। ओके, सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द क्लोज एंड द ओपन कंटेनर। तो यहाँ पे क्या होता है, वी विल स्टडी द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर नाउ। अभी आप लोगों को सबको ये एक चीज पता है कि पार्टिकल्स का काइनेटिक एनर्जी होता है। व्हाट डू यू मीन बाय द काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या होता है? Yes. मोशन होता है ना जिसकी वजह से पार्टिकल्स का, पार्टिकल्स स्टेडी स्टेट में होते हैं क्या? नो मैम। जैसे अभी हम लोग हीटिंग कर रहे हैं, जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वैसे पार्टिकल्स का काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, और काइनेटिक एनर्जी बढ़ने के वजह से काइनेटिक एनर्जी, एज काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेस द मोर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन आर देयर एंड द पार्टिकल्स मोर कोलाइड विद ईच अदर, यस मोर कोलिजन विल अकर। ओके, सो टेम्परेचर के केस में क्या होता है, व्हेन द टेम्परेचर, अभी वेपर प्रेशर पे इफेक्ट क्या है, जैसे ही यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो ये इमेज में, टेम्परेचर जैसे ही इवेंचुअली राइज होता है वैसे ही वेपर प्रेशर बढ़ता है और पार्टिकल्स वेपर में ट्रांसफर होना स्टार्ट होते हैं। ओके, यस मैम, और बॉइलिंग पॉइंट अचीव हो जाता है। तो और नेक्स्ट कंसेप्ट हम लोग अभी देखेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर का। तो अभी उसके पहले हमें एक बात मुझे बताओ कि वेपर प्रेशर, अगर लिक्विड का वेपर प्रेशर, तुम लोग बोलते हो ना वेपर प्रेशर अगर कम हो जाता है तो बॉइलिंग पॉइंट कम होगा या ज्यादा होगा? कम होगा। वेपर प्रेशर अगर कम होता है, अगर वेपर प्रेशर कम किया जाता है तो वेपर प्रेशर जितना कम होगा उतने जल्दी बॉइलिंग पॉइंट अचीव होगा ना। यस मैम।
Wait, we will study atmospheric pressure first, then you tell me the answer for this question. Okay, now here in this image you can see एक के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, तीसरे के ऊपर फोर्थ पर्सन. तो ये क्या है? गोकुलाष्टमी का दही अंडी. एयर प्रेशर. एयर प्रेशर. अभी इसमें ये इमेज में मुझे बताओ कि सबसे ज्यादा प्रेशर किसके ऊपर है, जो सबसे ऊपर है उसके ऊपर? द मैन विच इज एट द बॉटम. यस, द बॉटम मतलब जो लास्ट पर्सन है यहाँ पे नीचे, उसके ऊपर ज्यादा प्रेशर है और सबसे ऊपर जो है उसके ऊपर कम प्रेशर है. तो वैसा ही कुछ एटमॉस्फेरिक प्रेशर का होता है. जैसे जैसे हायर एल्टीट्यूड पे हम लोग जाते हैं वैसे वैसे प्रेशर कम होते जाता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर. एंड जैसे जैसे हम लोग नीचे आते हैं तो वैसे वैसे प्रेशर बढ़ता जाता है. तो इसका मतलब क्या, हायर एल्टीट्यूड में प्रेशर कम होता है एंड लोअर एल्टीट्यूड में प्रेशर ज्यादा होता है. तो दिस इज द डायग्राम. हायर एल्टीट्यूड्स हैव अ लोअर एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड लोअर एल्टीट्यूड्स हैव अ हायर एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड द स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर व्हिच इज एट द सी लेवल इज 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ओके, सो अभी यहाँ पे देखो ये डायग्राम में जब तुम लोग लिक्विड को हीट करते हो तो जैसे ही लिक्विड को हीट करते हो वैसे ही वेपर प्रेशर बढ़ेगा. ओके, और बॉइलिंग पॉइंट अचीव होगा. तो क्या होता है, ये जो दूसरा वाला डायग्राम है यहाँ पे क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, कोलिजन बढ़ता है और वेपर लिक्विड का वेपर में कन्वर्जन होता है. लिक्विड का कन्वर्जन किस में होता है? वेपर में. वेपर में. यस, वेपर में कन्वर्ट होता है. तो जैसे ही मतलब जैसे इसका वेपर प्रेशर बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट फास्टली अचीव होगा ना. इसका मतलब क्या, तुम लोगों को कम टेम्परेचर लगेगा. यस और नो? मतलब जैसे जैसे तुम लोग वेपर प्रेशर मतलब इसका बढ़ते जाता है बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव होता है, मतलब कम टेम्परेचर पे अचीव होता है. और जैसे ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ता है वैसे ही बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है. अभी ये कैसे, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ये कंटेनर पे कहाँ से अप्लाई होगा? एटमॉस्फेयर से. ये समझो ऐसे कि ये सरफेस पे ऊपर से कुछ प्रेशर है, ऊपर से अगर इस पे कुछ प्रेशर है तो बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव होगा क्या? नहीं मैम. नहीं होगा. अगर बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव नहीं होगा तो इसका मतलब क्या है, उसको ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा सो दैट द बॉइलिंग विल स्टार्ट. तो इसका मतलब क्या है, जैसे ही अभी डायरेक्ट रिलेशन किस में है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर में एंड बॉइलिंग पॉइंट में. मतलब जितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा. ये पॉइंट सब क्लियर है सबको? यस मैम. यस. ओके, तो जैसे हम लोग हायर एल्टीट्यूड पे जाते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, इसका मतलब क्या, बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव होता है. एंड जैसे ही हम लोग लोअर एल्टीट्यूड में आते हैं तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा होता है, इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है. अंडरस्टूड द इफेक्ट ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर नाउ? यस मैम. क्योंकि एयर का जो डेंसिटी होता है ना वो लोअर एल्टीट्यूड में ज्यादा होता है ना कंपेयर टू हायर एल्टीट्यूड. एयर का जो डेंसिटी है वो ज्यादा है ना लोअर एल्टीट्यूड में. गेटिंग माई पॉइंट व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू? एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसे बढ़ता जाता है वैसे बॉइलिंग पॉइंट रेज होता जाता है. और एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा कहाँ पे होता है, लोअर एल्टीट्यूड में या हायर एल्टीट्यूड में? लोअर एल्टीट्यूड. लोअर एल्टीट्यूड में. ओके, और वेपर प्रेशर क्या होता है? वेपर प्रेशर मतलब क्या,
जो मॉलिक्यूल जब लिक्विड को लीव करते हैं और वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं तो वो वेपर प्रेशर होता है। तो जितना जल्दी वेपर प्रेशर आ जाएगा, मतलब जितना वेपर प्रेशर ज्यादा होगा, ओके, जितना जल्दी एस्केप करेगा लिक्विड उसको वेपर फॉर्म में, तो वो क्या होगा, बॉइलिंग पॉइंट उतना ही कम होगा उसका। मतलब जल्दी हो जाएगा ना, जल्दी आ जाएगा ना बॉइलिंग पॉइंट अगर वेपर प्रेशर किसी सब्सटेंस का ज्यादा है तो। तो ये इनडायरेक्ट रिलेशन है, इसका रिलेशन ना तुम लोगों को ज्यादा ना कैरेक्टरिस्टिक से समझेगा। कैसे, हम लोग उसके कैरेक्टरिस्टिक पे जाएंगे। वेट, ये एक पॉइंट से तुम लोगों को एकदम क्लियर हो जाएगा कि वेपर प्रेशर का पॉइंट क्या होता है। ओके, अभी ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर का हो गया, टाइप ऑफ मॉलिक्यूल। अभी लिक्विड दो तरह के होते हैं, ये सबको पता है, वॉलेटाइल लिक्विड होता है और नॉन वॉलेटाइल लिक्विड होता है कि नहीं? यस मैम। हाँ, तो वॉलेटाइल लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा या नॉन वॉलेटाइल लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा? मैम वॉलेटाइल का कम होगा। कम होगा, क्यों? क्योंकि वो वॉलेटाइल है ना। और वो जो नॉन वोलेटाइल है उसमें क्या होता है, नॉन वोलेटाइल के केस में बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा लेट अचीव होता है। क्यों लेट अचीव होता है? अभी क्या दूसरा पैरामीटर हो सकता है? देयर कैन बी द फोर्सेस, जैसे कि अभी हम लोगों ने काइनेटिक एनर्जी डिस्कस किया, राइट? तो उसके केस में क्या होता है, जैसे ही काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है तो मोशन कोलिजन बढ़ता है और वो जल्दी अचीव हो जाता है वोलेटाइल के केस में, वेयर एज इट इज नॉट द केस विद नॉन वोलेटाइल कंपाउंड्स। एक 5 मिनट्स, जस्ट वेट फॉर 5 मिनट्स। Yes, now you are getting it with respect to the volatile substances and non-volatile substances. Yes? Yes, ma'am. मतलब जितना ज्यादा strong bonding होगा उतना boiling point high होगा, और जितना weak bonding होगा उतना boiling point कम होगा। अभी तुम लोगों को ये आंसर लिखने हैं, हाउ इम्प्यूरिटी अफेक्ट्स, हाउ एटमॉस्फेरिक प्रेशर अफेक्ट। तो इसको रटो मत, इसको समझ लो। जब तुम लोग समझ लेते हो ना इसको, तो नो वन कैन स्टॉप यू राइटिंग आंसर एट एनी टाइम एनी प्लेस वेर एवर यू आर, लेट इट बी इन इंडिया, लेट इट बी इन फॉरेन, लेट इट बी इन स्लीप, लेट इट बी व्हेन यू आर थिंकिंग समथिंग। इफ यू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट, नो वन कैन स्टॉप यू राइटिंग द करेक्ट आंसर। फोर्सेस का समझा सब लोगों को, जितना ज्यादा इंटरमोलिकुलर फोर्सेस स्ट्रांग होगा उतना बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि उसको ब्रेक करने के लिए ज्यादा एनर्जी लगेगा ना। तो एनर्जी हम लोग किसके फॉर्म में देते हैं, टेम्परेचर के फॉर्म में देते हैं। जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वैसे पार्टिकल्स का काइनेटिक एनर्जी बढ़ते जाता है, वैसे कोलिजन बढ़ता है और वो वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। पर ये कब होता है, जब ये बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं। और ये बॉन्ड्स जल्दी किस में ब्रेक होते हैं, वोलेटाइल सब्सटेंस में जल्दी ब्रेक होते हैं, इसीलिए उनका बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव हो जाता है। एंड इन केस ऑफ नॉन वोलेटाइल सब्सटेंसेस ये बॉन्ड्स थोड़ा स्ट्रांग होते हैं, इसीलिए बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा ज्यादा होता है। ये तो अभी कॉमन ऑब्जर्वेशन है कि नहीं?
ये बहुत कॉमन है कि नहीं कि वोलेटाइल सब्सटेंस का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा और नॉन वोलेटाइल का ज्यादा होगा. तो दिस इज अ कॉमन सेंस कि वोलेटाइल सब्सटेंस का कम क्यों होगा, क्योंकि ये फोर्सेस वीक है, जल्दी इवेपोरेट होगा, और नॉन वोलेटाइल जल्दी इवेपोरेट नहीं होगा. यस और नो? यस. किसको ज्यादा टेम्परेचर लगेगा, वोलेटाइल को ज्यादा टेम्परेचर लगेगा या नॉन वोलेटाइल को ज्यादा टेम्परेचर लगेगा? नॉन वोलेटाइल को. यस करेक्ट. यस, नॉन वोलेटाइल को ज्यादा टेम्परेचर लगेगा क्योंकि उसके बॉन्ड स्ट्रांग होते हैं. बॉन्ड स्ट्रांग होने के वजह से उसको ज्यादा एनर्जी लगता है. वो एनर्जी हम लोगों को हीट के फॉर्म में देना पड़ता है, और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है, जैसे उनका कोलिजन बढ़ता है, तो काइनेटिक एनर्जी के वजह काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, वैसे ही उनका वेपर प्रेशर बढ़ता है, एंड देन उसका बॉइलिंग पॉइंट अचीव होता है. और वोलेटाइल के केस में फोर्सेस वीक होने के वजह से बॉइलिंग पॉइंट जल्दी अचीव हो जाता है, क्योंकि जल्दी वो कोलिजन स्टेट में जाता है और जल्दी वो वेपर बना देता है. समझा? यस मैम. इनवोलेटाइल में जो पार्टिकल्स रहते हैं वो नजदीक रहते हैं और वोलेटाइल में दूर रहते हैं. वोलेटाइल में दूर क्यों? मतलब एक लॉजिकल सेंस तुम लोग लगा सकते हो कि वोलेटाइल में वीकन फोर्सेस के वजह से वो जल्दी अप्लाई कर लेता है और जल्दी रीच कर लेता है बॉइलिंग पॉइंट, एंड नॉन वोलेटाइल में वो जल्दी अचीव नहीं करता. ओके. देन प्रेशर. अभी प्रेशर का क्या इफेक्ट होता है बॉइलिंग पॉइंट के डेफिनेशन के हिसाब से? क्या है? व्हेन द वेपर प्रेशर ऑफ द लिक्विड इज इक्वल टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, देन द बॉइलिंग पॉइंट इज अचीव्ड. तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट. पर लेस देन वन एटमॉस्फेयर. अभी ये पॉइंट देखो, यहाँ पे इक्वल टू वन एटमॉस्फेयर द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ लिक्विड इज कॉल्ड द नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट. ओके, ये बीच का लाइन देखो. व्हेन द एक्सटर्नल प्रेशर बिकम्स इक्वल टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर इट इज नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट. सो इट इज वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ओके, तो प्रेशर का इफेक्ट अभी ये ज्यादा मत देखो. अभी आई एम ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट, but the thing is it should go into your head. So it is related to your practical is only vapor pressure and atmospheric pressure. So atmospheric pressure ka effect kya hota hai? Jitna zyada atmospheric pressure hoga utna boiling point raise hoga. Matlab atmospheric pressure zyada hai to boiling point bhi zyada hai, and vapor pressure jitna zyada hai utna boiling point kam hai. वेपर प्रेशर बॉइलिंग पॉइंट और हीटिंग हीटिंग प्रोसेस आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ना? सॉरी, बॉइलिंग पॉइंट एंड हीटिंग प्रोसेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ना? यस, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. बॉइलिंग पॉइंट एंड हीटिंग प्रोसेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, बट प्रेशर इज आल्सो बीइंग एक्सर्टेड ऑन द लिक्विड सरफेस. नो, एक्सटर्नल प्रेशर का भी इफेक्ट होता है ना उस पे. इट इज नॉट ओनली दैट वेपर प्रेशर है, तो वेपर प्रेशर जैसे ही वेपर स्टेट में अचीव करता है तो बॉइलिंग पॉइंट अचीव हो जाता है. इट आल्सो डिपेंड्स ऑन द एटमॉस्फेरिक प्रेशर. यस और नो? यस मैम. और फिर इंप्यूरिटी आ गया. थर्ड पॉइंट क्या आ गया? पहला है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, फिर है वेपर प्रेशर, फिर है इंप्यूरिटीज. ओके, इंप्यूरिटी का क्या इफेक्ट होता है? मतलब इम्प्यूरिटी के प्रेजेंस के वजह से मेल्टिंग पॉइंट क्या होता था? लोअर होता था. अभी यहाँ पे क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट रेज होता है. ओके,
why it might be getting raised? Can anyone tell me? Ulta kyun hai boiling point ke case mein? Are there. Yes. There is weak bonds are there, then boiling point is boiling point high. Will be increased. Ma'am, the substances are more closer to each other and the collision is lesser. Yes, correct. So the impurity presence will raise the boiling point, elevate the boiling point. Okay? Yes, ma'am. तो सिर्फ तीन चीजें याद रखनी है तुम लोगों को, इम्प्यूरिटी, फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड वेपर प्रेशर. ओके, इतना डिटेल में तो कोई वाइवा में पूछता नहीं है जनरली, बट दीज आर द फ्यू थिंग्स विच यू शुड नो, ये आपको पता होना चाहिए. ओके, क्या होता है जब बॉइलिंग पॉइंट में एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वेपर प्रेशर इक्वल हो जाता है ना, जब ये इक्वल होना स्टार्ट होते हैं. ओके, ये लास्ट सेंटेंस देखो स्लाइड का, एट दैट टेम्परेचर द वेपर प्रेशर ऑफ द लिक्विड बिकम सफिशिएंट टू ओवरकम द एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड अलाउज द बबल्स ऑफ द वेपर टू फॉर्म इनसाइड द बल्क ऑफ द लिक्विड. जो वेपर्स बबल्स जो निकलते हैं वेपर्स के कैपिलरी से, वो स्टार्ट होता है. ओके, एक्चुअली आई फील कि ये कंटेंट तुम लोगों के लिए ज्यादा हो गया है. मैम, अगर बॉइलिंग एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी रहेगा, इंक्रीज होगा, वेपर प्रेशर भी इंक्रीज होगा.